of this project was to be job providers, not job seekers. The inception of the Seed Money project was with a visit of our Honorable Deputy CM Sir and Education Minister. He asked students about their ideas regarding if they are provided with the seed money, what will they do? And it was very nice that the students shared some very exciting and novel ideas, which can be potentially developed into very successful and sustainable business models. Sheeza will do the handicraft work, I'll do the chocolate work. हम दोनों ने ये डिसाइड किया, विल गो इन आर ओन वे बट विल स्टे यूनाइटेड. आई हैड सम आइडियाज इन माई माइंड बट आई वॉन्टेड टू नो दैट वट इज द डिमांड ऑफ मार्केट. सो आई सर्च ऑन इंटरनेट, आई फाउंड द ट्रेंडी डिजाइंस विच आर रियली पॉपुलर नाउ अ डेज. कीपिंग दोज इन माइंड आई मॉडिफाइड माई डिजाइंस. एट फर्स्ट आई थॉट आई विल बी लाइक द डेयरी मिल्क ओनर. I went to 5 to 4 bakeries. I got ideas from them that I should get dark chocolate because market mein mostly dark chocolate bahut mehengi milti hai. Also calories and fat. The main thing which I learned from this is we have to be very consistent. Like when we start a small business, the pitch we are starting, it should be very fluent. The biggest learning was that business is not as easy as it seems. At first, when we learned that we are going to do some business, we were like, it's easy peasy, we'll do this, we learned this much. But it was really hard. Market is like a sea. There are many different kind of fishes. And if you are there, so you need to deal with everyone. Now we are thinking that after this, we'll expand the business. If more people will get involved, it would increase our production in less time. I would like to go from street to street and work with women and teach them how to make chocolates if they are interested. क्या बात है, जोश और उत्साह से भरे और आत्मविश्वास से भरे ये हमारे नन्हे यंग एंटरप्रेन्योर्स. तो एक बारी फिर से जोरदार तालियों के साथ में हम इनका हौसला बढ़ाते हैं. No, brilliant work. बहुत अच्छा लगा आपका काम देख के. Thank you, sir. आपने एक छोटी सी बात कही कि पहले लगता था बिजनेस ईजी है, फिर जब करने लगे तो समझ में आया कि उतना आसान भी नहीं है. मतलब क्या मुश्किल लगा बिजनेस में? सर, स्टार्टिंग में वी थॉट दैट इट्स ईजी, विल स्टार्ट डू दिस एंड इट विल वर्क, बट इट वॉज नॉट दैट ईजी. लाइक मार्केट सर्वेज, it was hard, like going to market, also delivery. We are 2 girls, so we were delivery girls also. So going for deliveries, going to market, survey to survey, and working with different kind of people. So it was a bit hard. So we really got kind of experience that business is not as easy as it seems. तो मैं ये मान के चलता हूँ कि यहाँ पे कीड़ा होना बहुत जरूरी है. Yes, sir. वो सबके जब तक कीड़ा नहीं होता तब तक मजा नहीं आता. तो ये कीड़ा पहले से था कि और आपको ऐसे मौका मिला और आपने कहा कि चलो अब मौका मिला है, अब मुझे अब इस कीड़े को नर्चर करना है? पहले कभी ऐसा हुआ? पहले से था, बचपन से. मेरा जो पुराना स्कूल था वहाँ पर एक आर्ट टीचर थी मेरी, जो अपने फ्री टाइम में ऐसे ही सामान बनाती रहती थी अपने घर के लिए. तो मुझे बहुत फैसिनेटिंग लगता था, ये कितना सुंदर बनाती हैं, अपनी फ़ोटोज़ खींचती हैं, अपने घर को इन्होंने इतना अच्छे से डेकोरेट कर रखा है. मैं वो सब देखती थी और फिर मैंने उनसे सीखा. तो जब हमें ये अपॉर्चुनिटी मिली तो मैंने सोचा चलो कीड़े को बाहर लाया जाए. एग्जैक्टली, थैंक यू. आप लोगों ने अभी अपने अपने आई थिंक आपका स्किल चॉकलेट मेकिंग है, आपका स्किल लॉट ऑफ हैंडीक्राफ्ट एंड होम डेकोर थिंग्स. अगर आप अपने दो जन के इस अलग अलग स्किल सेट को मिल करके you can create something this valuable, imagine agar aapki community mein 10 aur log mil jaye, aapke school mein 5 aur log mil jaye, imagine how powerful can that be. Kya aapne ye kabhi socha hai? Sir, exactly, the motive of our project is to be job providers not seekers. So ab jaise ki hum log focus kar rahe hain entrepreneurship pe, colleges se log nikal rahe hain, unke paas degree hai, wo job unhe mil sakti hai aur wo padhe likhe hain, wo khud provide kar sakte hain.
बट हमने जो टारगेट करा है वो हाउसवाइफ को करा है, वो पढ़ी लिखी नहीं है पर उन्हें जॉब चाहिए, तो हम अपनी टीम में उनको इन्वॉल्व करने का हम लोगों ने डिसाइड करा है एंड वी आर रियली लुकिंग फॉरवर्ड फॉर दिस रिस्पॉन्सिबिलिटी। दैट इज अमेजिंग, दैट इज अमेजिंग। सर आइडियाज तो बहुत सारे मिल जाएंगे बट वी थिंक दैट हाउसवाइज दे आर अ बिग पार्ट ऑफ आवर सोसाइटी, दे रियली वांट टू डू जॉब्स, वो करना चाहती हैं बट टाइम भी है उनके पास, लेकिन सर कुछ बाउंडेशंस होती हैं, कुछ उनके सर्कमस्टांसेस होते हैं जिस वजह से वो काम नहीं कर पाती हैं। सो सर आवर मेन टारगेट इज कि हम उन्हें जॉब प्रोवाइड करेंगे। ऑल्सो सर सोसाइटी में या फिर अपने स्कूल में तो बहुत सारे बच्चे मिल जाएंगे जिनके पास क्रिएटिव आइडियाज होंगे, बट वी थिंक कि हाउसवाइफ्स के पास भी बहुत सारे क्रिएटिव आइडियाज होंगे। ओके, गॉट इट। आई थिंक दैट विल बी अ बिग एम्पावरमेंट फॉर एवरीबॉडी। गुड लक। थैंक यू सर। अच्छा, ये आपने बताया कि आपने मार्केट सर्वे किया पहले, तो किस तरह का मार्केट सर्वे किया, क्या आपको जानने के मिला? सर आई वेंट टू सरोजनी नगर, विच इज अ ह्यूज मार्केट विद माय फादर। Our parents were really supportive, like it is really far, so we are a little dependent on them, but they are very supportive. So when I went to the market, I saw the material, there was different kind of material, but the thing is there are already so much people in handicraft we'll see in market, so I thought I should have something new, unique. I found a material called macram. Its fabric is really nice and soft, and it is available in aesthetic colors, which we like very much in our offices, in our house, to decorate our homes. So something unique with new designs was our thing to do. Sir, I went to bakeries I went to different kind of bakeries. I talked with them, like what kind of chocolates I should use, about their recipes. Obviously, they were not ready to share their recipes. So at last, I found like, after this survey, I found that I need to... Yes, sir, sure. Please keep talking, sorry, I didn't mean to interrupt. So sir, at last, phir maine khud ki recipe banai. So that was our market surveys, like going to bakery, knowing how they sell their product, how they are making their product. So it was my kind of market survey. Great, great. And it's not only your interview, you can also ask them, how did they actually, what they learned from you? Sir, you saw that material. Now imagine it on your walls, like your home walls. It will look really amazing. She's a good salesman. Base dala. I have a simple question. When I started Chayos, I learned a lot about myself, my skills that I did not know exist. Aap logo ke saath aisa kuch सेल्फ रियलाइजेशन, खुद के बारे में कुछ नया पता चला हो, कोई स्किल सेट जो लगता था पहले इम्पॉसिबल है शायद आज वो पॉसिबल लगता हो, कोई डर जो पहले था जो शायद अब निकल गया हो, समथिंग लाइक दैट? यस सर। सर एट फर्स्ट आई थॉट आई वोंट बी एबल टू डील विद डिफरेंट काइंड ऑफ कस्टमर्स। सर स्टार्टिंग में सबसे बड़ा डर ये था कि आई वोंट स्टे काम, सो आई वोंट बी एबल टू डील विद डिफरेंट काइंड ऑफ पीपल, बट सर विद आवर लाइक बिजनेस कोच, so they told us how to deal with different kind of customers, so it was one of the biggest learning I learned about myself, that I can stay calm also, I can have patience with customers also. So you are saying ki ek entrepreneur ko calm hona chahiye? Yes sir, it's must, like you should know, you should stay patient and you should have calmness with it. Nice. And sir, एक डर सबके मन में रहता है, like ये काम हम अपने hobbies के तरीके से करते थे, तो अब आप हॉबीज को इतना टाइम लोगे तो पढ़ाई के लिए टाइम कब मिलेगा, बट जब ये प्रोजेक्ट आया तो हमारे पास एकेडमिक से हट के कुछ करने के लिए था, और जिसमें हम अपना टाइम, अपना फोकस देकर, हमें कुछ इनपुट और एक्सपर्ट हमारे पास बहुत कुछ था, इट इम्प्रूव्ड अवर स्किल्स, तो एक जो डर था कि हम कहीं ना कहीं पीछे रह जाएंगे अपनी हॉबीज को आगे ले जाते हुए, वो निकल गया। सो ये यस सर, ये जो एंटरप्रेन्योरशिप माइंडसेट के तहत आपने ये किया, इसमें आपको ऐसा लगा कि आपके अंदर कुछ ऐसी क्वालिटीज डेवलप हो रही हैं जो आपको पढ़ाई में मदद कर रही है? यस सर। लाइक सर, लाइक कॉन्फिडेंस, इंटरेक्शन, लाइक आप जब कॉलेज में जाएंगे, आप लोगों से मिलेंगे, आपको कॉन्फिडेंस चाहिए कहीं पे भी स्टैंड करने के लिए, स्किल्स होनी चाहिए बातें करने के लिए। मेरा सवाल एक मिनट क्लियर कर देता हूँ कि कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनके पेरेंट्स और वो खुद भी या उनके दोस्त लोग उनको कहेंगे कि क्यों, If I borrow your words, क्यों अपनी हॉबीज को प्रोजेक्ट में, अपनी हॉबीज वाले प्रोजेक्ट में अपना टाइम वेस्ट क्यों कर रही हो, पढ़ाई करो, पढ़ाई में पीछे रह जाओगी, ये सब उसको सुनने को मिलेगा। अभी जो हम आज से ये 3.5 लाख बच्चों के लिए प्रोजेक्ट कर रहे हैं, पूरा प्रोग्राम चलेगा आप लोगों के साथ जो किया,
तो 3.5 लाख बच्चों में ऐसे बच्चे होंगे जिनको कोई ज्ञान देगा जाके कि पढ़ाई में पीछे रह जाओगे, हॉबीज के चक्कर में मत पड़ो या प्रोजेक्ट के चक्कर में मत पड़ो, उनके लिए कोई मैसेज है आपके पास? सर ये बातें तो हमें भी बोली गई थी बट एज वी आर हेयर सो हम तो उन्हें बस ये बोलना चाहते हैं कि स्टे कंसिस्टेंट सर, हॉबीज कैन चेंज इनटू एंटरप्रेन्योरशिप, एज वी डिड यू कैन डू इट टू। सर हॉबीज क्या होती हैं? जो काम हम करना पसंद करते हैं, तो जो काम पसंद है उसे बिजनेस में लाएंगे तो अच्छा ही रहेगा ना। चलो एक सवाल और पूछता हूँ कि अभी आपने सुना, मैंने अनाउंस किया कि आप लोगों को 1,000 रुपये का सीड मनी कमिटमेंट था। यस सर। अभी मैंने बोला 2,000 रुपये का सीड मनी कमिटमेंट होगा, तो आपको लगता है कि अगर आपको 2,000 रुपये का सीड मनी कमिटमेंट मिलता तो आप ये वाला काम चुनते हैं या कोई और? सर यही काम चुनते हैं। नहीं एक आखिरी सवाल है, मैं आई थिंक बहुत सारे ग्रुप्स होंगे, कभी जिंदगी में सोचा था कि 1,000 रुपये इतनी बड़ी चीज है? नो सर। आई थिंक वो बहुत 1,000 रुपये नहीं, 2,000 भी मिले हैं पेरेंट्स से, पर कभी सोचा नहीं था कि हम उन्हें इस तरह से यूज कर सकते हैं। यही हम लोग बात कर रहे थे कि वॉल्यूम ऑफ मनी डजंट मैटर। यस सर। यू नो व्हाट मैटर्स इज दैट कॉन्फिडेंस एंड दैट अपॉर्चुनिटी कि यार ये मेरे को इस काम के लिए है, मैं ये कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। आई मीन दैट्स व्हाट मैटर, वॉल्यूम ऑफ मनी डजंट मैटर, दिस इज व्हाट वी आर डिस्कसिंग बिफोर वी मेट यू। थैंक यू सो मच एंड ऑल द बेस्ट। थैंक यू सर। थैंक यू सो मच। फर्स्ट ऑफ ऑल many many congratulations to both of you. Thank you. Happy that you have done such a wonderful project and you have been successful in that, and all the best to you in your future. beta mujhe ye batao, I think aapne jab ye karya start kar diya, ye project start kar diya, kahin aapko usme problems aaye honge, koi adchan aaye honge, kabhi aapne ye bhi socha hoga ki mujhse mushkil hoga, aage badhenge ya nahi, aise jo situation mein aapne us challenges ko kaise face kiya, आपको किसकी गाइडेंस मिली या खुद आपने थिंक किया, क्या सिचुएशन रही? सर बिकॉज इट वॉज अ कोविड, बिकॉज ऑफ कोविड पेंडेमिक वी रियली फेस्ड अ लॉट ऑफ सिचुएशन, लाइक आई वॉज अ कोविड पेशेंट, ऑल्सो वी वर नॉट गेटिंग ऑर्डर्स, लाइक शी वर नॉट गेटिंग ऑर्डर्स, आई वॉज नॉट गेटिंग ऑर्डर्स बिकॉज ऑफ कोविड, सो एट दैट टाइम वी थॉट दैट मे बी इट वॉन्ट वर्क, बट सर ऑल थैंक्स टू आर बिजनेस कोच सर, शी वॉज द पर्सन हु टोल्ड अस दैट इट विल वर्क, I have confidence in you. Our teachers, our principal ma'am, they all were like, we have confidence in you, it will work. So it did work. I'm sure, best of luck. Agar aap 1000 principals, 1000 teachers aur itne sare education leaders ke samne baith ke baat kar sakte ho, to kal jab apni company ke board mein jaake bade bade clients ke samne baith ke baat karoge, you will be successful. Thank you. Thank you, sir.